वालेकुम नाजरीन आज मैं आपकी ख़िदमत में अपनी ज़ाती ज़िंदगी की एक छोटी सी पोस्ट पेश करूँगी मेरे लिए ये सबक आमोश किस्सा था है छोटा सा सारी उम्र के लिए एक दिन का ज़िक्र है मेरी एक बहुत ही अज़ीज़ सहेली मेरे पास आ गई मेरा उसका ताल्लुक़ ऐसा था जैसे घर आंगन का हो बहनों की तरह रहते थे हम दो ऐसी सहेलियाँ थी मेरी माजी में एक आपदा और एक मेहर और तीसरी एक ख़ास सहेली थी अजरा आ, वो तो वो समझ लीजिए कि ऐसा लगता था वो मेरी जुड़वा बहन है मुझे ये महसूस होता था यह सहेलियाँ थीं आपदा और मेहर एक दिन मेहर मेरे पास आई कहने लगी बच्चों ज़रा फला फला जगह चलना है तैयार हो जाओ अब मैंने कहा अच्छा थोड़ा टाइम दो पाँच सात मिनट का टाइम लिया मैंने और चादर ओढ़ के घर से बाहर निकल आई अभी मेहर नहीं आई थी बाहर घर से मैं गेट के बाहर आके खड़ी हुई इतनी सख्त गर्मी थी गर्मियों के दिन थे मैंने क्या किया जो चादर ली हुई थी सर पे वो चादर खिसका के पीछे कर दी सर खुल गया थोड़ा सा महसूस हुआ रिलीफ मेहर ने कलाई ताला डाला मैंने जब ताला डाल चुकी तो मेहर ने कहा बजो सर ढक लो मैंने कहा फो इतनी गर्मी में सर ढकवा रही हूँ कहने लगी मत ढको कयामत के दिन जब जहन्नम के शोले तुम्हारे सर को छुएंगे ना फिर पता चलेगा कि ये गर्मी ज़्यादा थी या वो गर्मी ज़्यादा है बस ये उसका एक जुमला था ना मेरे दिल में एक शोले को दहका गया मैंने उसी वक्त सर ढक लिया और उसके बाद से लेके आज तक की ज़िंदगी में कोशिश यही करती हूँ कि दानिशता सर खुला ना रहे अब सर को खुला रखना खुदा को भी पसंद नहीं है औरत को खुला रखना रहना ही पसंद नहीं है इसलिए औरत का दूसरा नाम है मस्तूर औरत के ऊपर दीन इस्लाम ने कोई पाबंदियाँ नहीं लगाई हैं कि वो घर के का बाहर के काम ना करे घर से बाहर ना निकले लेकिन बिला ज़रूरत निकलना मना है बाजारों अगर बाजार जा रही है औरत तो फिर उसको यकीनन फ़ैशन मेकअप में नहीं जाना है क्योंकि दीन इस्लाम औरत पे कहीं भी पाबंदियाँ नहीं लगाता है यहाँ तक कि हम जब देखते हैं माजी में तो हमें औरतें मैदान जंग में ज़ख्मियों को पानी पिलाती हुई और उनकी मरहम पट्टियाँ करती हुई भी मिलती हैं लेकिन इस्लाम ने औरत के लिए बड़े ख़ूबसूरत तरीक़े से उसके उसका एक दस्तूर बना दिया कि इस दस्तूर पे चल के तुम ज़िंदगी के हर काम में हिस्सा ले सकती हो आज देखिए पाकिस्तान में बापरदा बाया लड़कियाँ जहाज भी उड़ा रही हैं देख के हैरत होती है सिविल सर्विसेज में लड़कियाँ लड़कियां, लड़कियां हैं और उनके ऊपर कोई किसी किस्म का जोर नहीं है हवाई जहाज़ उड़ा रही हैं बापरदा हवाई जहाज़ उड़ा रही हैं अपने आप को पर्दे में रख के और ये हमारे दीन इस्लाम का एक बड़ा एज़ाज़ है दिया हुआ औरत को कि उसने औरत को खुला नहीं रखा है खुला छोड़ने की इजाज़त नहीं दी है जब औरत अपने आप को खुला रख के बेलिबास करके अधूरे लिबास में जब बाहर निकलती है तो उसकी हैसियत बिल्कुल उस गोश्त की हो जाती है जो कि कसाई के यहाँ से निकला हो टुकड़े पारचे करके और टांग दिया गया हो खुले बाज़ार में और इस तरह से वो आ, फिर खुले गोश्त पे तो भेड़िए दुनिया के भेड़िए फिर वो होंगे ही झपटेंगे तो इस्लाम ने कहीं भी औरत के लिए हकूक़ सल्ब करने की बात नहीं की हर जगह आप देखिए कि औरत को इम्तियाज़ दिया गया है अल्लाह ताला इम्तियाजी सिफ़त अता की है कि वो घर भी देखती है बच्चे भी देखती है अपनी सलाहियतों को भी भरएक ला, लाती है और माशरे में अपना मुकाम बनाती है बिल्कुल इस तरह से जिस तरह से कि एक मर्द बनाए इसलिए हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि हम अल्लाह ताला के अहकाम की वहाँ तक पैरवी कर सकें जहाँ तक परवरदिगार आलम हमसे चाहता है अब नादानिस्ता अगर गलतियाँ हो जाएं, या नादानिस्ता भी अगर हो जाए और हम अल्लाह से माफ़ी तलब करें तो वो माफ़ कर देता है बस ये पर्दे के ऊपर एक छोटी सी पोस्ट थी मेरी कि मुझे ज़िंदगी में सिर्फ एक जुमले ने क्या सबक दिया कि ठीक है मत मत ढको जहन्नम के शोले जब छुएंगे सर को तब पता चलेगा कि जहन्नम के शोले जहन्नम की गर्मी क्या होती है या दुनिया की गर्मी क्या होती है बस इसके साथ मैं इजाज़त चाहूँगी बहुत सारी दुआओं के साथ खुदा आपका हामी और नासिर हो और आलम बीबी जैनब के पर्दे के सदक़े में बीबी सैदा के पर्दे के सदक़े में करबला की उन बीबियों के सदक़े में जिनकी चादरें नो के नज़ा से छीन ली गईं, नो नज़े चुभो चुभो के छीनी गईं जिन्होंने चादरें भींच ली थीं पकड़ ली थीं उनको नज़े चुभोए गए और चादरें छीनी गईं परवरदिगार आलम उन बीबियों के पर्दे के सदक़े में हमारी कौम की बेटियों के पर्दे सलामत रखे वो अपने तमाम काम बादगी के साथ करें और इसके साथ मैं इजाज़त चाहूँगी खुदा हाफिज़ ना सिर्िरफ़ी अमान अल्लाह